और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं इस तोते के बच्चे को पैदा होने से लेकर उड़ने तक, वो भी सिर्फ 1 महीने में। गाइस ये तोते का बच्चा लास्ट में बहुत ही खूबसूरत दिखने वाला है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये वीडियो मैं पहले ही देख चुका हूँ और अब आपकी बारी है इस वीडियो को देखने की, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखना। वैसे गाइस कि आपको भी मेरे तरह तोते पसंद आते हैं? अगर पसंद आते हैं तो कमेंट में बता देना। मुझे तो तोते बहुत पसंद आते हैं। जिसको भी तोते पसंद आते हैं वो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना। आज देख लेते हैं कि तोते कितनों को पसंद आते हैं। जब ये तोता 18 दिन का होता है तो थोड़ा थोड़ा चलने लगता है और 22 दिन का होने पर तो वो पूरी तरह से चलने लगता है। 25 दिन के बाद तो वो भागने लगता है और फाइनली पूरे 30 दिन होने के बाद तोता खुले आसमान में आ जाता है। गाइस ये है एक तोते का